हे राधे। सर्दी खांसी जुकाम करे 3 दिन में ठीक। मैं आपको बताती हूँ। 2 लौंग, 2 चम्मच अजवाइन, कपूर। अजवाइन और कपूर हाथ में रख के अच्छे से मीड़ के इसका पाउडर बनाएंगे। और एक लेना है कॉटन का कपड़ा। कॉटन के कपड़े में इसकी पोटली बनाना है। एक नाक को बंद करेंगे और दूसरी नाक से इसको ऊपर खींचेंगे। लगातार 3 बार खींचेंगे, फिर उसको बंद करेंगे, फिर दूसरी नाक को 3 बार खींचना है। और ये हर 15 मिनट के बाद आपको करना है और 3 दिन तक करना है। और इस पोटली को फेंकना नहीं है, इसी पोटली से करना है आपको। 1 हफ्ते तक चलती है, ख़राब नहीं होती। और ये सबको लेना चाहिए। सर्दी खांसी सबके लिए फ़ायदेमंद है। सूखी खांसी। अजवाइन और लौंग लेंगे, इसको अच्छे से चबाना है। 1 घंटे के बाद गर्म पानी पीना है। राधे राधे।